بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم محترم صدر محفل عالی جناب شہید عبدالعزیز احسن صاحب محترم مہمان خصوصی سید محمود تشریف اللہ صاحب محترم مہمان اعزازی جناب شیخ محمد صادق صاحب بزرگوں اور دوستوں السلام علیکم آج ہم یہاں جشن میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم منانے کے لیے جمع ہوئے ہیں میں اللہ تعالیٰ کا بے انتہا شکر ادا کرتا ہوں کہ ہمیں پھر اس مقدس محفل میں شریک ہونے کا موقع عطا کیا مجھے عمران بھائی اور عزیز بھائی نے حکم دیا کہ میں اس پرنور محفل میں کچھ کہوں مقرر تو ہوں نہیں بہت کوشش کے بعد کچھ سمجھ میں آیا ہے جو میں آپ کے سامنے پیش کرنے کی کوشش کروں گا آج کی اس تقریر کا عنوان میں نے جو چنا ہے وہ شاید بہت بیسک لگے لیکن میں ہمیشہ سے یہ سمجھتا ہوں کہ بیسک کی سمجھ اور اس پر عمل جب تک پکا نہیں ہو جاتا آپ کے آگے کے مسئلوں کی سمجھ بھی کچھ نہ کچھ کمزوری ضرور رہے گی یہ لاجک زندگی کے ہر پہلو پر صحیح بیٹھتی ہے چاہے وہ دنیاوی پڑھائی ہو دینی پڑھائی ہو یا کوئی اور قسم کی تعلیم ہو بیسکس کی سمجھ اور فاؤنڈیشن کی پختگی بے انتہا ضروری ہے کامیابی کے لیے اس پس منظر میں آج میں یہ کوشش کرنے کی ہمت کر رہا ہوں کہ آج کے نوجوان ہم سب نوجوانوں کا بیسک کردار اپنا رہن سہن اور روزمرہ کی زندگی کو سیرت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی روشنی میں دیکھوں ہم یہ کر سکتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ان صفات پر نظر ڈالیں جن کی بنا پر لوگوں نے آپ کے دعوی نبوت کو قبول کیا اس کے بعد آپ نے کس طرح اپنے کردار سے لوگوں کو متاثر کیا اور اسلام کو تھوڑے سے وقت میں کن بلندیوں پر پہنچا دیا مقصد حجت یہ ہے کہ کیا ہم ایک اچھے مسلمان کے کردار کو سمجھتے ہیں اور کہاں تک ہم اس معیار پر پورا اترتے ہیں ایک چھوٹی سی مثال دے کر میں اپنی گفتگو آگے بڑھاتا ہوں بات یہ ہے کہ اگر میری طبیعت میں نرمی اور انکساری ہے جو کہ ایک اچھے انسان کی ضرورت ہے کوالٹی ہے جو قرآن اور حدیث کی روشنی میں بھی ثابت ہوتی ہے تو میری ہر حرکت میں میری ہر چیز میں یہ میری نرمی اور انکساری ظاہر ہوگی اور خدا نہ خواستہ اگر میری طبیعت میں تکبر مستی انا ان چیزیں اگر یہ میری طبیعت میں موجود ہیں تو میری یہ ہر حرکت میں کسی نہ کسی طریقے سے ظاہر ہو جائیں گی اب ایسا شخص مثال کے طور پر نماز میں کھڑا ہو جائے بہت زیادہ گنجائش ہے کہ اس کا جسمانی دلی دماغی توازن وہی تکبر والا ہوگا سوال یہ ہے کہ کیا ایسی نماز قبول ہوگی جس میں انسان کا جسم تنا ہوا اور اس کا دل دماغ مستی میں دھوت ہو سائیکالوجسٹ کا بھی یہ ماننا ہے کہ آپ اپنے نیچر کو آسانی سے نہیں بدل سکتے تو پورے دن کے معاملے میں چند منٹ نماز اور عبادت کے دوران آپ اچانک نرم مزاج پر انکسار انسان نہیں بن سکتے کسی شاعر نے بہت خوب کہا ہے کہ دل بھی جھکنا چاہیے سجدے میں سر کے ساتھ ساتھ دل کہیں اور سر کہیں یہ بندگی اچھی نہیں اور دل اسی وقت جھکتا ہے جب اس میں انا اور تکبر نہیں ہوتا جب تک انا اور تکبر آپ کے دل میں ہوگا آپ کا دل نہیں جھکے گا حضور کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تعالیٰ نے کچھ ایسی طبیعت اور فطرت عطا کی تھی کہ ہر انسان آپ سے بے انتہا متاثر ہوتا نبوت کا دعویٰ کرنے سے پہلے 40 سالہ زندگی میں کوئی ایسا واقعہ تاریخ میں نہیں ملتا جبکہ کسی نے آپ پر کوئی تہمت لگائی ہو یا آپ کا کسی سے کوئی بیر ہو تمام مکے والے آپ کی بے انتہا عزت کرتے اور آپ سے بہت متاثر ہوتے غور کرنے والی بات یہ ہے کہ اس وقت کے مکے کے لوگ انتہا سے زیادہ جاہل لڑاکو اور بدماش
और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तबीयत इंतहा से ज़्यादा नर्म, इंतहा से ज़्यादा मासूम, सादगी से भरी हुई, आप सब्र करने वाले और हमेशा मुस्कुराना आपकी आदत थी। अल्लाह ताला ने हुज़ूर करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इन सिफात से नवाजा था इस वजह से कि ये सिफात ज़्यादा और पक्का असर करने वाले सिफात हैं आम लोगों के जहनों पर। किरदार की पाकी और मजबूती की ये सिफत एक अच्छे इंसान और एक अच्छे मुसलमान के लिए ज़रूरी है। हुज़ूर करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पाक ज़िंदगी एक गाइड है, एक रोशनी है हमारे लिए ज़िंदगी बसर करने के लिए। हम यहाँ कई वक्त तकारीर सुनते हैं, किताबें पढ़ते हैं जिसमें बड़ी रूहानी बातें, बड़ी मालूमाती बातें होती हैं जिनका समझना और मानना ज़रूरी है, लेकिन इसके साथ साथ हम पर यह भी ज़रूरी है कि हम हुजूर करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पाक ज़िंदगी से सीख लें कि आपकी शख्सियत का बुनियादी किरदार कैसा था, और कोशिश करें कि हम आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इस किरदार के करीब से करीब अपने आप को लेकर आ सकें, क्योंकि अच्छे मुसलमान बनने के लिए अच्छे इंसान का हमारे अंदर होना बहुत ज़रूरी है। मसलन मैं नमाज तो पढ़ लेता हूँ लेकिन गरीब से हुस्न सलूक नहीं कर सकता। मैं अपने आप को मुसलमान तो कहता हूँ लेकिन नरमी और मोहब्बत से बात नहीं कर सकता। मैं रोज़ा तो रखता हूँ लेकिन काम के लिए या ज़ाती मफाद के लिए झूठ का सहारा ज़रूर लेता हूँ। अपने बच्चों से अच्छी उम्मीद तो रखता हूँ लेकिन अपने माँ बाप के फ़राइज़ को बोझ समझता हूँ। अल्लाह से दुआ करता हूँ लेकिन दिल में कई वसवसे, कई शकूक रखता हूँ। तवक्कल तो अल्लाह कहता हूँ लेकिन बिना जाने कि जायज़ है या नाजायज़ है बच्चों के हमारे सिक्योर फ्यूचर के लिए लाइफ इंश्योरेंस भी कराता हूँ। खुदा के वास्ते कोई बात का बुरा मत मानिए, ज़रूरत है सोचने की। अगर मैं नमाज नहीं पढ़ूँगा, जो कि बात सही नहीं है, फिर भी एक गुंजाइश है कि अल्लाह ताला गफूर रहीम है, मैं तौबा कर लूँगा, सही हो जाऊँगा तो अल्लाह मुझे माफ़ फरमा देंगे। लेकिन मैं अपनी बददिमागी की वजह से एक गरीब का दिल दुखा देता हूँ या बड़ी बात कह देता हूँ तो ये अल्लाह कतई माफ़ नहीं करेगा। अब सोचना यह है कि हम अपनी रोज़मर्रा की ज़िंदगी में बग़ैर सोचे समझे अपने आमाल नामे में कितने नेगेटिव एंट्रीज करा रहे हैं। हम सोच नहीं रहे हैं लेकिन फरिश्ते ज़रूर नोट कर रहे हैं। हुज़ूर करीम की पाक ज़िंदगी एक मिसाल है हमारे लिए। हमें चाहिए कि हम इस पर ज़्यादा से ज़्यादा रिसर्च करें और अपने बच्चों को इन चीज़ों की इम्पोर्टेंस समझाएं, क्योंकि अगर बचपन में ही तबीयत इस तरह मोल्ड हो जाएगी तो बहुत आसानी होगी। मुझे आज अगर मेरी कोई आदत बदलना होगी तो इतना मुश्किल है कि सिर्फ अगर अल्लाह चाहे तो ही हो सकता है। हुज़ूर करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कुछ ज़िंदगी के वाकयात बयान करके मैं आप लोगों से रुख्सत चाहूँगा, इस गुजारिश के साथ कि हम पर एक बड़ी जिम्मेदारी है सोसाइटी में सही तरीक़ों को ज़िंदा करने की और एक मिसाल बनने की, जो हमें देखे तो कहे कि हाँ इनमें कुछ बात है। एक हमारी आइडेंटिटी बनने चाहिए, जैसा मौलाना अबुल कलाम आज़ाद ने अपनी किताब में मदहबी जमात के लोगों के बारे में कहा था कि ये फरिश्तों की जमात लगती है। फरिश्तों की जमात, फरिश्ते माने मासूम, पाक और सिर्फ अल्लाह की ज़ात पर भरोसा करने वाले। अब मैं जो वाक़या बयान करने वाला हूँ उनमें भी एक क्लियर मैसेज है कि बेसिक किरदार और इंसान को बुलंदी पर पहुँचने के मियार कैसे होने चाहिए। वाकयात तो काफ़ी हैं हुज़ूर करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी के, जो अगर बयान करते जाएं तो वक्त बिल्कुल भी बस नहीं होगा, लेकिन एक दो वाकयात हैं। एक तो मेरे भाई सैयद मुनव्वर ने काफ़ी तफसील से एक वाकया बयान किया, कुछ वाकया शॉर्ट में इस तरह का। अगर सोचें हम कि हुज़ूर करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जो आपकी शख्सियत आप सबसे आला और बुलंद दर्जे पर फायज थे, आप बाहर एक बुढ़िया को देखते हैं, गरीब बुढ़िया को जो बोझ उठाकर जा रही है और उसको तकलीफ हो रही है, आप उसका बोझ उठाकर अपने कंधे पर बोझ उठाकर उसके अपने मुकाम तक छोड़ कर आते हैं। ये अब हमारे जहनों में ये सोचना चाहिए कि इस अमल का हम किस तरीके से उसका मॉरल निकालेंगे, क्या इसमें क्या सिफत थी,
क्यों किया, इससे क्या किरदार की बुलंदी किस तरीके से जाहिर होती है, ये हमें सोचना है। फिर उसको अपनी जिंदगी में कोशिश करें कि हम उस तरीके के जो आसान तरीके की चीज़ें हैं जो हमारी जिंदगी में हम ला सकते हैं, हुजूर के किरदार की जो शुरू कर सकते हैं वो करें। एक बार आपने एक बूढ़ी गरीब अंधी औरत को आपने परेशान देखा और मालूम किया तो आपको पता चला कि वो खाने की तलाश में भटक रही थी, आपको बहुत तकलीफ हुई, तो हुजूर करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस बुढ़िया अंधी बुढ़िया का हाथ पकड़ा, आराम से उसको अपने घर तक छोड़ाया। इतना नहीं छोड़ा नहीं, लेकिन उसके पास से हर रोज आप खुद उसके लिए खाना पहुंचाते उसके घर पर। तो आपकी नरमी, आपकी तबीयत में जो लोगों की तरफ जो वो था, उसका एक इसमें मिसाल मिलती है। हमें सोचना है कि हम कैसे, आपकी तबीयत में इतनी सादगी थी कि आप अफजलुल अंबिया होने के बावजूद अपने रोज़मर्रा के घर के काम, जैसे कि अपने खुद के कपड़े धो लेना, घर का सामान लाना, ऊँट को खाना खिलाना वगैरह वगैरह, आप खुद बगैर किसी झिझक के कर दिया करते, अफजलुल अंबिया। तो मसल ये है कि आगे अगर बात हम करते जाएं तो काफ़ी बात इस पे निकल सकती है, लेकिन मेरा यहाँ एक ही मकसद है इस दिली उम्मीद के साथ कि मेरे जो नौजवान भाई यहाँ हैं वो इस चीज़ पर गौर करें और कोशिश करें कि अपने किरदार में, रहन सहन में, रोज़मर्रा की ज़िंदगी में वो किरदार पैदा करने की कोशिश करें जो अगर हल्की सी भी झलक हुज़ूर करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के किरदार की पालें आज के दौर में, तो मैं समझता हूँ कि वो एक मिसाली किरदार बन जाएगा। उसके बाद फिर आपकी हर चीज़ पुरसकून, पुरखलूस और पुरमसरत होगी। मैं अल्लाह ताला से दुआ करता हूँ कि अल्लाह हमें उसके बताए हुए सही रास्ते पर चलने की तौफीक और ताकत अता फरमाएं। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और इमामना महदी माऊद अलैहि सलातु सलाम की पाक जिंदगियों से सीख लेने की और अपने जिंदगियों में उनके अमाल को पैदा करने की तौफीक अता फरमाएं। आमीन। वाफिर जवान अलहम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। आप लोगों से रुख्सत लेने से पहले एक छोटा सा ऐलान करना चाहूँगा। हम फरा कमेटी इमारात में हसल इम्कान कोशिश करते रहते हैं कि जब भी कोई मीटिंग हो, जब भी कोई इस तरीके का जलसा या कोई फंक्शन ऑर्गेनाइज हो, तो ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक ये इत्तला पहुँचे कि इस तरीके की कोई चीज़ हो रही है। डेटाबेस हम लोग वक्तन फोक्तन अपग्रेड करते रहते हैं, लेकिन कई लोग अपना नंबर बदल देते हैं, कुछ लोग चले गए, कुछ नए आ गए। हम ये डेटाबेस की इससे एक गुजारिश आप लोगों से ये है कि शायद 10 सेकेंड लगेंगे अपने अगर जाने से पहले अपने मोबाइल नंबर से एक SMS कर दें। मैं एक नंबर दूंगा, उस नंबर पे अगर आप लोग या आप अगर अभी कर सकते हैं SMS कर दें तो नंबर आ जाएगा, फिर आप लोगों से रब्ता करके आपका ईमेल एड्रेस वगैरह ले सकते हैं। और अपने जो जानने वाले भाई हैं जो यहाँ पे मौजूद नहीं है, उनका भी अगर आप लोग नंबर हमें दे सकें तो फिर आगे ऐसे तकारीफ के लिए हम ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को इन्फॉर्मेशन पहुँचा सकते हैं जो आगे फायदामंद हो। जी, मुशीराबाद इंडिया में ये एक मिलादुल नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जलसा कल इंडिया के वक्त 9 बजे से शुरू हो रहा है। वहाँ के नौजवानों ने एक नई बड़ी ज़बरदस्त कदम उठाया है टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करते हुए कि उस जलसे को लाइव स्ट्रीमिंग इंटरनेट पे कर रहे हैं वो लोग। तो हम लोग भी यहाँ बैठकर उनकी जो भी जलसा वहाँ पे हो रहा है लाइव, मतलब उसी वक्त आप स्ट्रीमिंग देख सकते हैं। उसका वेब एड्रेस है, अगर आप लोग अपना ईमेल आज शाम में चेक करें तो इंशाल्लाह वो वेब लिंक काफ़ी बड़ा है, अगर मैं बयान करूँ तो शायद आप लोग लिख नहीं पाएंगे, लेकिन आज शाम में इंशाल्लाह वो ईमेल एड्रेस या बाहर से निकलते हुए आप ले लें तो मैं वो ID दे देता हूँ, वेबसाइट का ID, जहाँ से आप वो स्ट्रीमिंग जलसे की देख सकते हैं। शुक्रिया। 050 050 8 4